तो हेलो गाइस, कार टेक इंडिया में आपका स्वागत है। ये आज हमारे पास ये जीतो गाड़ी आई है। ये गाड़ी में ये जो एरर आ रहा है, DF एरर, नो स्टार्ट 18 किलोमीटर। और का हमने साइलेंसर भी खोला था, तो उसमें से ये कश्मीर का बर्फ़ जम गया था, यूरिया इसको बोलते हैं ना, तो ये जम गया था। हमने सब साइलेंसर खोल के निकाला है। और ये जो गाड़ी है वो हमारे पास शोरूम में से आई थी। तो ये शोरूम में से हमारे पास गाड़ी आई थी। तो शोरूम वाले ने बोला कि भाई को, कस्टमर को बोला कि ये नॉक सेंसर उसका ख़राब है, पहले ये नॉक सेंसर चेंज करना पड़ेगा। देख सकते हैं आप। और इसमें नॉक सेंसर का खर्चा बताया शोरूम वाले ने कस्टमर को 24 से 25 हज़ार। और बोले ये नॉक सेंसर डालने के बाद आगे कितना खर्चा होगा वो बाद में मालूम चलेगा। इसका 24 से 25 हज़ार नॉक सेंसर का प्राइस बताया शोरूम वाले ने। तो ये कस्टमर बोले कि मेरे को गाड़ी नहीं रिपेयर करानी, मेरे घर पे रख देनी है। तो ऐसा बोल के वो शोरूम में से मेरे पास लेके आए गाड़ी। तो देख सकते हैं आप, ये अभी मेरे पास शोरूम में से आई है। तो इसमें नो स्टार्ट का एरर आ रहा है, उसके वजह से गाड़ी अभी जो किलोमीटर में शो कर रहे वो ख़त्म हो जाने पे गाड़ी ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। और हमने सारा कुछ चेक किया। अभी हम ये हमारा लैपटॉप भी हमने हुकअप कर लिया है, देख सकते हैं आप। तो इस फॉल्ट को हम क्लियर करके आपको दिखाएंगे, ठीक है। तो हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। ये गाड़ी हमने कंप्लीट कर लिया है, देख सकते हैं आप। ये बिल्कुल 0-0 हो गया है अभी। जो पहले वो नो स्टार्ट वाला एरर आ रहा था वो अभी बिल्कुल 0-0 हो गया है, देख सकते हैं आप। और इसका ये नॉक सेंसर हमने चेंज किया है, सेकेंड हैंड डाला है। तो गाइस, आपको भी ऐसा काम कराना है, अगर कोई भी फॉल्ट हो गाड़ी में, वो हम फॉल्ट का ही स्पेशलिस्ट काम करते हैं। तो नीचे दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं मेरे को, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।